बंधुगण आज मु आपको एक चमत्कारी घरोई उपचार बनैबा शिखेबी। यह काश को दूर करने आपण सेवन करें। काश समस्या आजिकल एक साधारण समस्या हो गलानी। आज भिडियो मु आपको दुईटी घरोई उपचार कहबी। गोटे केवल आम दुईटी जिनिस मिसे एक ड्रिंक बनैबा जहाँ को आपण सेवन करें, जहाद्वारा आपण काश ठीक हो आपण को कफ सिरप आवश्यकता पड़ो ना। बेले बेले काश एते जोरे होता है कि आम गला सुखी जाए, आमको बांती हेबा भली लगे। यही समस्या राति समय अधिक होता है। से वीडियो शेष में मुझे आपको एक सहज उपाय कहबी जार प्रयोग द्वारा आपन को काश जमार भी हेब नाही। आज यही उपचार छोट पिलांकठू नहीं बड़ लोकों पर्यंत समस्ते सेवन करें, समस्त हेल्पफुल अटे। तेबे चलतु जानिबा एहाकु आपण केमिति बनैबे एवं आपण एहार सेवन केमिति करिवे। किंतु ता पूर्व मु आपण मानन कहि रखिबि जे आपण माने जे हम चैनल को सब्सक्राइब करना तेबे तळे थिबा सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करि हम चैनल को सब्सक्राइब करि नियंतु एवं पाखते नोटिफिकेशन बेल पे निहाती क्लिक करंतु। एहा द्वारा हम जे नूतन वीडियो अपलोड करिबे ता नोटिफिकेशन आपण माने प्रथम पाइ परिबे एवं हम चैनल माध्यम बहु किछि सिखणे जिंस आपण माने सिखिबा को पाइबे। बंधुगण यही होममेड कफ सिरप बनैबा पई सर्वप्रथम आपण एक पात्र गैस रे बसांतु। एबे आमे एथिरे ढालिबा 1 कप पानी। यही 1 कप पानी रे आपण 4 रु 5 टी लवंग पकांतु। मु एठारे 4 टी लवंग नै अछि। एबे आमे यही पानी को 4 रु 5 मिनिट भलो भाबे फुटेबा, जेमिति हमर यही पानी फुटी फुटी आधा कप रहि जिवो। लवंगर समस्त पोषक तत्व जेमिति एथिरे आसी जिवो। 4 रु 5 मिनिट परे देखंतु आम पानी रो कलर चेंज होई सारिछि। एबे आपण गैस बंद कर दियंतु। एबे आमे एही पानी को एही परि भाबे छाडी देबा सेते पर्यंत जेते पर्यंत एहा अल्प ठंडा न होई जिवो। 2 रु 3 मिनिट रखला परे आम पानी हल्का उषम रहि जाइछि। एबे आमे एहा को एक कप को छाणी नेबा। एही होममेड कफ सिरप जहां आमे बनाउ अछंती सेथि पई द्वितीय एवं बहुत इफेक्टिव इंग्रेडिएंट जहां हमको आवश्यक, जहां आपनको काश एवं ठंडा को भलो करिया पई बहुत लाभदायक अटे, ताहा अटे 1 चमच महू। 1 चमच महू आपण एथिरे मिसई दियंतु। एबे आपणकर होममेड कफ सिरप प्रस्तुत। एबे जानिबा आपण एहर सेवन केमिति करिवे। आपणको जेते अधिक ठंडा काश अछि सेही हिसाब रे आपण एहर सेवन करंतु। कम रु कम दिन को 2 थर सकाळ एवं राति रे सोइबा समय रे आपण एहर सेवन करंतु। अधिक काश जदि हेउथाय तेबे आपण एहर 3 रु 4 थर सेवन करि परिबे। पिलांको 1/4 कप एथरु पियांतु। अल्प अल्प करी दिन को 3 रु 4 थर छोट पिला आपण एहार सेवन करई पारिबे। बड़ माने एहाकु आधा आधा कप दिन को 3 रु 4 थर सेवन करंतु। आपण को प्रथम दिन रु ही फरक देखबा को मिलिबो। एही होममेड कफ सिरप रेमेडी आपण निहाती प्रयोग करी देखंतु। द्वितीय रेमेडी मु आपण को कहि देउची, जेबे आपण को बहुत अधिक काश हेउछि जहा कोनोसी प्रकार रे कंट्रोल हेउ नाही, खास करी सोइबा समय रे ए समस्या अधिक होइथाय। अनेक थर गळा एते ड्राई होई जाय जे हमको बांती होई जाय। तेबे सही समय रे आपण 1 रु 2 टी लवंग नियंतु। एहाकु नै आपणक दांतरे अल्प चापी कଳରେ जाकी रखंतु। एहाकु चोबाइबा को पड़िबोनी कि एहाकु खाइबा को पड़िबोनी। अल्प क्रश करि नियंतु थरे एवं कଳରେ जाकी रखंतु। एहा द्वारा अल्प अल्प लवंग रस बाहरी थाए एवं आपणको गळा को जाई थाए। किछि सेकेंड मध्ये रे आपण देखिबे आपणको काश बंद होई जिवो। आपण पूरा राती एहाकु कଳରେ जाकी सोई पडंतु। आपणको बहुत भलो निद हेबो एवं आपणको काश आदो हेबो नाही। यह आपनको काश ठीक करिवार मध्ये सहाय्य करिवो। एही दुईटी उपाय को आपणांतु एवं आपनको कोन रिजल्ट मिलिला मते कमेंट करी निहाती जणांतु। जदि आजर ई वीडियोटी आपनको टिके भल लागे त गोटे लाइक करंतु एवं एमिति प्रकार वीडियो देखा पाए हम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। तेबे बंधुगण आज पई एतिकी पुणी देखा हो के नूतन सुंदर अध्याय सह। धन्यवाद।